दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि यदि आपकी ट्रेन की टिकट खो जाए तब आपको क्या करना चाहिए और आप अपने आगे की यात्रा कैसे पूरी कर सकते हैं? तो चलिए जानते हैं इस वीडियो में, लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ वीडियो को लाइक और डेली ऐसी बेहतरीन वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब फॉलो जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, ट्रेन से ट्रैवल करते समय यदि आपके पास जनरल टिकट है और वह खो जाए तो टीटी के पकड़ने पर आपको पेनाल्टी के साथ टिकट बनवाना पड़ेगा। लेकिन यदि आपके पास रिजर्वेशन टिकट है और वह किसी भी कारण से गुम हो जाए या फिर आपने ऑनलाइन टिकट करवाया है और उसका मैसेज आपके पास ना हो, तब ऐसी कंडीशन में आपको यात्रा के दौरान एक वैलिड आईडी प्रूफ सबूत के तौर पर दिखानी पड़ेगी। यदि आपके द्वारा किया गया दावा टीटी के द्वारा सही पाया जाता है तो टीटी आपको एक किराए का रिसिप्ट सीट नंबर सहित इशू कर देंगे। अगर आपकी आईडी चार्ट के अनुसार मैच नहीं करती है तब टीटी आपको बिना टिकट समझकर पेनाल्टी के साथ किराया लेंगे और आपको एक रिसिप्ट जारी करेंगे जिसमें सीट या बर्थ का कोई दावा नहीं होगा। तो दोस्तों, जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक